स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल असरदार घरेलू नुस्खे में। दोस्तों, एक पुरानी कहावत है, लड़ाई का घर हंसी और रोग का घर खांसी। यदि खांसी हठीली हो यानी लगातार चलती रहे तो रोगी को बड़ा कष्ट होता है। लगातार होने वाली खांसी का हम आपको बहुत ही सटीक नुस्खा बता रहे हैं। यह नुस्खा बड़ी आसानी से बनाया जा सकता है। फ्रेंड्स, आप इस नुस्खे को धैर्यपूर्वक करते रहें। आपको करना क्या है, इसके लिए आपको चाहिए गुड़ तथा हल्दी, जो कि हर घर में उपलब्ध होती है। 5 ग्राम गुड़ लेकर उसमें 5 ग्राम हल्दी मिलाकर एक गोली बना लें और उसको मुंह में डालकर निगल जाएं। फ्रेंड्स, इसके बाद भी पानी नहीं पीना है, इसका विशेष ध्यान रखें। एक दिन में यह गोली एक बार लेनी है और यह प्रयोग कुछ दिन करने पर हठीली खांसी बिल्कुल ठीक हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आप अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव को भी शेयर करें, ताकि आवश्यकता पड़ने पर वो भी इसका उपयोग कर सकें। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो।